एथर इज़ द मैं स्टार्टिंग साउंड और रिवर्स बैक साउंड दोनों ही बंद हो गया है। अब बेसिकली ऐसा हो जाता है जब कोई भी छोटा मोटा अपडेट आता है, जैसे हमारे फ़ोन में ग्लिच वगैरह जाता है, वैसे ही कुछ है। तो इसके लिए करना सिंपल सा है, इसको बूट करना है। बूट करने के लिए आपको इग्निशन प्रेस करना है, दोनों ब्रेक प्रेस करना है थोड़ी देर के लिए, उसके बाद ये बूट हो जाएगा। बूट हो गया ये। अब जो आपका छोटा मोटा ग्लिच है, उससे जो आई प्रॉब्लम है, सब बूट हो जाएगी। और जो साउंड आपकी चली गई थी स्टार्टिंग में प्रेस करने में जो आती है और रिवर्स गियर लगाने जो आती है, वो वापस आ जाएगी। ठीक है, तो इसको बूट होने में थोड़ा सा समय लगेगा। ठीक है, तो अभी बूट हो चुका है। अब दिखाता हूँ इसको ऑफ़ करके। अब दोबारा इग्निशन चालू करूँगा। साउंड वापस आ गई और ये रिवर्स। तो बूट करने में आपका ये जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा।